अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज हम बनाएंगे ढोकला। नाम बड़ा वजनदार है मगर ये हल्का फुल्का गुजराती स्नैक आइटम है। अक्सर जब खाने का मन करता है तो इसे हम हलवाई की दुकान से ही लाकर खाते हैं, लेकिन आज मैं बताऊंगी इसे घर पर बड़े आसान तरीके से कैसे बनाते हैं। आइए शुरू करते हैं। मैंने लिया है 1 कप मोटा बेसन और 100 ग्राम दही, 2 टेबलस्पून बारीक रवा, 5 हरी मिर्च और 4 से 5 लहसुन की कली का दरदरा सा पेस्ट, 1 टेबलस्पून सॉल्ट, 1 टेबलस्पून शक्कर, हाफ टी स्पून सिट्रिक एसिड। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप इसकी जगह आधा लेमन का जूस भी ले सकते हैं। 1 टेबलस्पून कुकिंग ऑयल, 1/4 टीस्पून टर्मरिक पाउडर और 1 इनो, घोल बनाने के लिए और तड़के के लिए 1 गिलास पानी और हरा धनिया गार्निशिंग में जाएगा, 1 टीस्पून राई और कड़ी पत्ते, 3 हरी मिर्च ये तड़के में जाएगी। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बेसन को छान लेंगे और इसमें ऐड करेंगे दही और शक्कर और ये तमाम चीज़ें ऐड कर लेंगे। कुकिंग ऑयल डालकर इसे मिक्स कर लेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका गाढ़ा घोल तैयार कर लेना है। पानी थोड़ा थोड़ा ही ऐड कीजिए, नहीं तो इसमें लम्स पड़ जाते हैं। और इसे अच्छे से फेंटिए, इसमें एक भी लम्स ना रहे। देखिए इसी तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। अब मैं इसे कवर करके आधे घंटे के लिए सेट होने के लिए रखूँगी और कुछ तैयारी कर लेंगे। तो मैं इधर इडली का कुकर ले रही हूँ स्टीम के लिए और इसमें डालेंगे 2 गिलास पानी। आप चाहे तो कढ़ाई में भी कर सकते हैं और एक छोटा सा नींबू का टुकड़ा ताकि कुकर ख़राब ना हो, और एक स्टैंड रखिए या कोई प्लेट रख ले, इसे कवर करके हम रखेंगे पानी बॉईल होने के लिए। और इधर हम एक केक का मोल्ड ले रही हूँ और इस पर हम तेल से ग्रीस कर लेंगे कुकिंग ऑयल से। आधा घंटा हो गया है और ये हमारा मिक्सचर भी अच्छे से फूल चुका है। इसमें ऐड करेंगे इनो और 1 टेबलस्पून पानी और मिक्स कर लेंगे। और इसे मोल्ड में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। इसे अच्छे से सेट करके, ये पानी भी अच्छे से बॉईल हो गया। अब मैं इसमें रखूँगी कुकर में और इसे कवर करके 10 मिनट तक फुल फ्लेम पर और 20 मिनट तक लो फ्लेम पर कुक कर लेंगे। तकरीबन ये 25 मिनट हो गए हैं। तो हम इसे नाइफ़ से चेक कर लेंगे। देखिए ढोकला भी अच्छे से फूल चुका है और नाइफ भी साफ़ है। अब मैं इसे कवर करके 5 मिनट के लिए गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे ऐसे ही रखेंगे। पाँच मिनट हो गए। मैं इस मोल्ड को बाहर निकाल लूँगी। देखिए इसका सरफेस भी बिल्कुल ड्राई है और बहुत ही अच्छे से ढोकला बनकर तैयार है। अब मैं इसे नाइफ से इसकी साइड इस तरह से करूँगी ताकि ये अच्छे से छूट जाए। इसे प्लेट पर निकाल लेंगे इस तरह से, आहिस्ता से दबाकर। ये बहुत ही स्पॉन्जी बना है। मैं इसे इसकी साइड चेंज कर लूँगी, दूसरी प्लेट रखकर इस तरह से। इसका तड़का तैयार कर लेंगे। तो एक पैन को अच्छे से गर्म करें और इसमें ऐड करेंगे 2 टेबलस्पून कुकिंग ऑयल और ऑयल को गर्म होने के बाद इसमें डालेंगे राई और इसको अच्छे से तड़कने देंगे। फिर कड़ी पत्ता और हरी मिर्च कटी हुई वो भी डाल देंगे।
और इसे मिक्स करके इसमें ऐड करेंगे 1/2 कप पानी, 1/4 टीस्पून शक्कर, 1/4 टीस्पून सॉल्ट डालकर गैस का फ्लेम बंद कर लेंगे और पानी को कुछ ठंडा कर लेंगे थोड़ी देर के लिए। और ये हम ढोकला कट कर लेते हैं और जो तड़के का पानी है इस पर अप्लाई करेंगे, पूरा डाल देंगे। आप चाहे तो तड़के में पानी नहीं भी डाल सकते हैं, इसे ऐसे ही तड़का भी तेल का राई के साथ देकर इस तरह से ऊपर तड़का भी डाल सकते हैं। पानी डालने से ये जूसी बनता है। तो व्यूअर्स, इस तरह से हमारा मज़ेदार ढोकला बिल्कुल मार्केट जैसा स्पॉन्जी और टेस्टी बनकर तैयार है। तो जल्द से जल्द इसे आप बनाइए और ख़ास तौर पर ब्रेकफास्ट में ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट करके कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक फ्री में पहुंचेगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ। दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।